पैसे उनके होते थे और हम शौक से उड़ाते थे। मैं कमाऊंगा तो ये करूंगा वो करूंगा, ऐसे सपने सजाते थे। आज वक्त ने वो दिन दिखाई तो पता चला, पापा कितने आसानी से घर चला लेते थे। बात जब खुद पे आई तो पता चला। आसमान में उड़ना है बादलों की तरह, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी ना पागलों की तरह।